भाई हम यहाँ हैं बिहार के पटना ज़िले के पहले इंट्रोड्यूस। हेलो गाइस, मैं धीरज प्रियदर्शी भाई साहब आए हैं यहाँ पटना जू में। भाई साहब घूमे, जानवर उनवर को देखे तो बहुत मज़ा आया। भाई साहब क्या बोले आपको, लेकिन ये भोसड़ी वाले के चक्कर में राइडिंग करवा रहा है पानी में। गार फट रहा भाई साहब, कसम से बहुत गार फट रहा भाई साहब, बहुत गार फट रहा है भाई साहब। इतना देखो कब से राइडिंग करवा रहा है बुलचुदिक। तो ये कौन गरीब नाव है, भागता नहीं है भाई साहब। ये गार फटता है, ब्लॉग अपने आप बन जाता है भाई साहब हैं। भाई साहब क्या करे भाई साहब, चलाना पड़ेगा। पैसा भी ले लिया है। देखो हेलीकॉप्टर देख लो भाई साहब, हेलीकॉप्टर कहाँ गया? हेलीकॉप्टर भाग गया, हेलीकॉप्टर नहीं देख पाए। हाँ देखे वो हेलीकॉप्टर आ, देखे देखे हेलीकॉप्टर। वैसे भी मन रहता तो उड़ जाते। अभी धूप भी लग रहा है बेंचो तो लगते रात में भाई साहब। धूप भी गर्म है। एक तो ऐसे कड़िया हैं तो और काला हो जाएंगे भाई। ब्लॉग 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 भाई, ब्लॉग भाई। देखो यही लौड़ू के चक्कर में राइडिंग कर रहे हैं। गार फट रहा है भाई साहब।